श्री काल भैरव बटुक भैरव प्रयोग। इस भैरव मंत्र का प्रयोग सर्वाभीष्ट की सिद्धि के लिए किया जाता है। इसका नित्य पाठ भी साधक को सभी प्रकार के कष्टों से सुरक्षित रखता है। प्रयोग विस्तृत है, इसलिए साधकों की सुविधार्थ इसे 25 खंडों में अलग अलग अपलोड किया है। विनियोग ओम अस्य श्री बटुक भैरव स्तोत्रस्य सप्तर्षिरषयः मातृका छन्दः श्री बटुक भैरवो देवता ममेप्सित सिद्ध्यर्थं जपे। विनियोगः ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्व सिद्धिर्भवेत् शोक दुःख क्षयकरं निरंजनम निराकारं नारायणं भक्ति पूर्णं त्वं महेशं सर्व काम सिद्धिर्भवेत्। काल भैरव भूषण वाहन कालहंता रूपंच भैरव गुणी महात्मनः योगिनां महादेव स्वरूपं सर्व सिद्धये। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम त्वं ज्ञानम त्वं ध्यानम त्वं योगम त्वं तत्त्वं त्वं बीजं महात्मानं त्वं शक्तिः शक्तिधारणं त्वं महादेव स्वरूपं सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं नागेश्वरं नागहारञ्च त्वं वन्दे परमेश्वरं ब्रह्म ज्ञानं ब्रह्म ध्यानं ब्रह्म योगं ब्रह्म तत्त्वं ब्रह्म बीजं महात्मनः। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्व सिद्धिर्भवेत्। त्रिशूल चक्र गदा पाणि शूल पाणि पिनाक धृक्। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं बिना गंधम बिना धूपम बिना दीपम सर्व शत्रु विनाशनम सर्व सिद्धिर्भवेत्। विभूते भूते नाशाय दुष्ट क्षय कारकम महाभैरवे नमः सर्व दुष्ट विनाशनम सेवकम सर्व सिद्धिं कुरु। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं महाज्ञानी त्वं महाध्यानी महायोगी महाबली तपेश्वर देहि मे सिद्धि सर्वं त्वं भैरवं भीमनादञ्च नादनम्। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम आम ह्रीं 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 अमुकं मारय मारय उच्चाटय उच्चाटय मोहय मोहय वशं कुरु कुरु सर्वार्थकस्य सिद्धिरूपं त्वं महाकाल कालभक्षणं महादेव स्वरूपं त्वं सर्वसिद्धये। ओम
काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं गोविंदम गोकुलानंदम गोपालम गोवर्धनं धारणं त्वं वंदे परमेश्वरं नारायणं नमस्कृत्य त्वं धाम शिवरूपं च साधकं सर्वसिद्धये। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं राम लक्ष्मणं त्वं श्रीपते सुंदरं त्वं गरुडवाहनं त्वं शत्रुहन्ता च त्वं यमस्य रूपं सर्वकार्य सिद्धिं कुरु। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं ब्रह्म विष्णु महेश्वरं त्वं जगत्कारणं सृष्टि स्थिति संहारकारकं रक्तबीज महासैन्यं महाविद्या महाभय विनाशनम्। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव त्वं आहार मद्य मांसं च सर्वदुष्ट विनाशनम साधकं सर्वसिद्धिप्रदा। ओम आम ह्रीं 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 अघोर अघोर महा अघोर सर्व अघोर भैरव काल। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम आम ह्रीं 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 ओम आम क्लीं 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 ओम आम क्रीं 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 ओम ह्रीं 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 रूं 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 क्रूं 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 मोहन सर्वसिद्धि कुरु कुरु। ओम आम ह्रीं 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 अमोकम उच्चाटय उच्चाटय मारय मारय प्रूं प्रूं प्रैं प्रैं खम खम दुष्टान हन हन अमोकम फट स्वाहा। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम बटुक बटुक योगंच बटुकनाथ महेश्वरः बटुकं वटवृक्षे बटुकं प्रत्यक्ष सिद्धये। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव श्मशान भैरव काल रूप काल भैरव मेरो बैरे तेरो आहार रे काढ़ी कलेजा चखन करो कट कट। ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत्। ओम हंकारे वीर ज्वालामुखे तो दुष्टन वध करो बिना अपराध जो मोहि सतावे ते कर करे जा छिदि परय मुख वाट लोहु आवे। को जाने चंद्र सूर्य जाने की आदि पुरुष जाने काम रूप कामाक्षा देवी त्रिवाचा सत्य पुरो मंत्र
ईश्वरो वाचा ओम कालभैरो बटुकभैरो भूतभैरो महाभैरव महाभयविनाशनं देवता सर्वसिद्धिर्भवेत् ओम कालभैरव त्वं डाकिनी शाकिनी भूत पिशाचश्च सर्वदुष्टनिवारणं कुरु कुरु साधकानां रक्ष रक्ष देहि मे हृदये सर्वसिद्धिं त्वं भैरव भैरवेभ्यो त्वं महाभयविनाशनं कुरु ओम कालभैरो बटुकभैरो भूतभैरो महाभैरव महाभयविनाशनं देवता सर्वसिद्धिर्भवेत् ओम आम ह्रीं पश्चिम दिशा में सोने का मठ, सोने का किवाड़, सोने का ताला, सोने के कुंजे, सोने का घंटा, सोने के सांकुले, पहले सांकुले 18 कुल नागों के बांधो, दूसरे सांकुले 18 कुल जाति के बांधो, तीसरे सांकुले वैरे दुष्टन के बांधो, चौथे सांकुले डाकिनी शाकिनी के बांधो, पांचवें सांकुले भूत प्रेत के बांधो, जरते अग्नि बांधो, जरता मसान बांधो, जल बांधो, थल बांधो, बांधो अमरताये, जहाँ भेजू तहाँ जाए, जे ही बांधी मंगावो ते ही का बांधी लाओ, वाचा चुके उमा सूखे श्री बावन वीर ले जाया, 7 समुंदर 13 त्रिवाचा फुरो मंत्र ईश्वरी वाचा ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत् ओम आम ह्रीं उत्तर दिशा में रूपे का मठ, रूपे का किवाड़, रूपे का ताला, रूपे के कुंजे, रूपे का घंटा, रूपे के सांकुले, पहले सांकुले 18 कुल नाग के बांधो, दूसरे सांकुले 18 कुल जाति को बांधो, तीसरे सांकुले बैरे दुष्टन को बांधो, चौथे सांकुले डाकिनी शाकिनी को बांधो, पांचवें सांकुले भूत प्रेत को बांधो, जलत अग्नि बांधो, जलत मसान बांधो, जल बांधो, थल बांधो, बांधो अमरताये, जहाँ भेजू तहाँ जाए, जे ही बांधी मंगावो ते ही का बांधी लाओ, वाचा चुके उमा सूखे शे 52 वीर ले जाए, 7 समुंदर 13 त्रिवाचा फुरो मंत्र ईश्वरी वाचा ओम काल भैरो बटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत् ओम आम ह्रीं पूर्व दिशा में तांबे का मठ, तांबे का किवाड़, तांबे का ताला, तांबे के कुंजे, तांबे का घंटा, तांबे के सांकुले, पहले सांकुले 18 कुल नाग को बांधो, दूसरे सांकुले 18 कुल जाति को बांधो, तीसरे सांकुले बैरे दुष्टन को बांधो, चौथे सांकुले डाकिनी शाकिनी को बांधो, पांचवें सांकुले भूत प्रेत को बांधो, जलत अग्नि बांधो, जलत मसान बांधो, जल बांधो, थल बांधो, बांधो अमरताये, जहाँ भेजो तहाँ जाए, जे ही बांधी मंगावो ते ही बांधी लाओ, वाचा चुके उमा सूखे श्री 52 वीर ले जाए, 7 समुंदर 13 त्रिवाचा फुरो मंत्र ईश्वरी वाचा ओम काल भैरो पटुक भैरो भूत भैरो महाभैरव महाभय विनाशनम देवता सर्वसिद्धिर्भवेत् ओम आम ह्रीं
दक्षिण दिशा में अस्थि का मठ, अस्थि का किवार, अस्थि का ताला, अस्थि के कुंजे, अस्थि का घंटा, अस्थि के सांकुले। पहले सांकुले 18 कुल नाग को बांधो, दूसरे सांकुले 18 कुल जाति को बांधो, तीसरे सांकुले बैरे दुष्टन को बांधो, चौथे सांकुले डाकिने शाकिने को बांधो, पांचवे सांकुले भूत प्रेत को बांधो, जलत अग्नि बांधो, जलत मसान बांधो, जल बांधो, थल बांधो, बांधो अमरताये, जहाँ भेजो तहाँ जाए, जे ही बांधी मंगावो, ते ही का बांधे लाओ। वाचा चुके उमा सूखे, शे 52 वीर ले जाए, 7 समुंदर 13 त्रिवाचा फुरो मंत्र, ईश्वरे वाचा। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, त्वम आकाशम, त्वम पातालम, त्वम मृत्युलोकम, चतुर्भुजम, चतुर्मुखम, चतुर्बाहुम, शत्रुहंता च त्वम भैरव, भक्तिपूर्ण कलेवरम। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, तुम जहाँ जाओ, जहाँ दुश्मन बैठा हो या तो बैठे को मारो, चलत हो या तो चलते को मारो, सोवत हो या तो सोते को मारो, पूजा करत हो या तो पूजा में मारो, जहाँ हो या तहाँ मारो। व्याघ्र लाए भैरव, दुष्ट को भक्षो, सर्प लाए भैरव, दुष्ट को डंसो, खड्ग से मारो भैरव दुष्ट को, सिर गिरैवान से मारो, दुष्टन करेजा फटे, त्रिशूल से मारो, शत्रु छिदी करे, मुख वाट लोहु आवे, को जाने चंद्र सूरज जाने के, आदि पुरुष जाने, काम रूप कामाक्षा देवी, त्रिवाचा सत्य पुरो मंत्र, ईश्वरी वाचा। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, त्वम वाचा चुके उमा सूखे, दुश्मन मरे अपने घर में, दुहाई काल भैरव की, जो मार वचन झूठा होया तो ब्रह्म के कपाल टूटे, शिव जी के तीनों नेत्र फूटे, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, पुरो मंत्र, ईश्वरी वाचा। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, त्वं भूतस्य भूतनाथश्च, भूतात्मा भूतभावनः, त्वं भैरव सर्व सिद्धिं कुरु कुरु। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, त्वं ज्ञानी, त्वं ध्यानी, त्वं योगी, त्वं जंगम स्थावरस्त्वं सेवित, सर्व काम सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरो, बटुक भैरो, भूत भैरो, महाभैरव, महाभय विनाशनम देवता, सर्व सिद्धिर्भवेत्। ओम काल भैरव, त्वं वंदे परमेश्वरम ब्रह्मरूपम, प्रसन्नो भव, गुणे महात्मानं, महादेव स्वरूपम, सर्व सिद्धिर्भवेत्। श्री भैरवार्पणमस्तु, श्री भैरवार्पणमस्तु, श्री भैरवार्पणमस्तु।